हाँ जी, आज की जो वीडियो है वो पल्सर पर है। तो पल्सर गाड़ी आ चुकी है। कस्टमर ने इसका क्या कराया है कि इसका टाइमिंग चैन वगैरह इसकी डलवाई है कहीं दुकान से। तो इसकी जो प्रॉब्लम आ रही है वो है इसकी साउंड की। तो स्टार्ट करके दिखाते हैं। इसकी जो प्रॉब्लम है वो सीजर गियर की है। आप देख सकते हैं इसका जो वाइब्रेशन वो बहुत ज़्यादा कर रही है। इतना ज़्यादा वाइब्रेट कर रही है। तो इसका जल्दी से खोलते हैं इसका क्लच बॉक्स। हाँ जी, तो हमने इसको ओपन किया है। तो ओपन करने से पहले मैं आपको बता दूं, इसका जो ऑयल पंप वाला होता है ये वाला, ये इसमें नहीं है, मैकेनिक ने फिट नहीं किया है। तो सबसे बड़ी गलती है, गाड़ी की धज्जी उड़ जाएगी। धज्जियाँ ऑयल इधर से जाएगा और इधर से निकल कर टैंक में जाएगा, ठीक है। वो वाला सिस्टम इसमें है ही नहीं, तो ऑयल कहाँ से जाएगा। और दूसरी बात ये है कि इसका भी देखते हैं टाइमिंग वाला सिस्टम वो कैसे है। तो जल्दी से इसको ये वाला कवर ओपन करते हैं, ठीक है। और एक बात बता दूं, इसका जो ऑयल निकला है वो 2 लीटर ऑयल है। इसका इंजन ऑयल ज़्यादा डाल दिया गया इसमें। तो ये भी एक बात है। चलो बाकी करते हैं, इसको खोलते हैं जल्दी से। बाकी टाइमिंग चेक करते हैं इसकी। इसका ओपन हमने कर लिया सीजर गियर का। तो हमने देखा क्या है कि टॉप पर तो आ चुका है। ये पिस्टन को हमने टॉप पर किया और उसके बाद देखा है हमने कि जो बैलेंसर गियर है उसका निशान हमें दिखाई नहीं दे रहा। और जो सीजर गियर है उसको बाहर निकाल कर देखते हैं कि इसकी टाइमिंग की गई थी या नहीं की गई थी। इसका भी देखते हैं। देखो दोस्तों, इसका जो निशान वो नीचे आ चुका है, ठीक है। बिल्कुल गलत तो इसकी टाइमिंग हुई है। इसका टॉप पर है, इसका नीचे है। तो सीजर गियर को निकालते हैं बाहर और देखते हैं क्या क्या है इसका प्रॉब्लम। चलो इसका देखते हैं कि क्या प्रोसेस है इसका पूरा। और दूसरी बात, ये इसको लगाया भी गलत तरीके से था। इसका जो सीधा और उल्टा हिस्सा था वो मैं बता दूंगा आपको वीडियो में। इधर तो टाइमिंग है, इधर देखते हैं। एक साइड नहीं है, एक तरफ सी एक तरफ नहीं है, ठीक है। एक तरफ है एक तरफ नहीं है। तो इसको हम सेटिंग करके लगा देंगे, चलेगा, कोई इशू नहीं है। ये वाला हिस्सा बाहर रखना होता है। ये वाला लंबा वाला हिस्सा ना, उसको बाहर रखना है, ठीक है दोस्तों। लंबे वाला हिस्सा रखना है बाहर को। ये टाइमिंग चैन वाला जो होता है पिस्टन टॉप पर होना चाहिए। ये निशान होता है, इधर काटर होती है, इसको ऊपर रखना है, ठीक है। और ये वाला है, ये वाला इधर आ जाएगा, अपने आप आ जाएगा इधर निशान, इस निशान पर। सीजर गियर को हमने बिल्कुल फिट कर दी है प्रॉपर सेटिंग से। ये निशान इधर हमने इसको मैच कर दिया और दूसरा वाला भी कर दिया है। ये टाइमिंग ऊपर करनी है, सीजर गियर की सेटिंग कर दी है। तो बाकी करते हैं इसको जल्दी से फिट। तो बाकी इसमें कौन सा पुर्जा लगता है जो इसमें नहीं है वो भी आपको मैं दिखाता हूँ। जल्दी से करते हैं इसको फिट। तो दोस्तों, ये वाला पुर्जा होता है, तो इसका काम है ऑयल को क्रैंक में और हेड में पहुंचाने का। अगर ये नहीं होगा तो ऑयल नहीं जाएगा। सारा काम हो चुका है, अब हमने इसको फिट कर दिया। अभी अब इसको करते हैं स्टार्ट। बिल्कुल साइलेंट हो चुका है, बिल्कुल स्मूथ, मतलब कि इसकी जो वाइब्रेशन वो ख़त्म हो चुकी है।
इंजन की आवाज़ तो अलग है, पर लेकिन जो उसका जो सीजर गियर की प्रॉब्लम थी वो हमने उसको ठीक कर दिया। अब आवाज़ जो उसकी बिल्कुल साइलेंट हो चुकी है।